गए थे हम लोग आई थिंक 1 आवर के लिए, और अब उठे हैं, रेडी हुए हैं, और आई थिंक मैंने आपको बताया नहीं, हम नॉर्थ गोवा में है। नॉर्थ गोवा में है हम, कैलिंगेट बीच के उधर है, और अभी भी हम उसी तरफ जा रहे हैं। भूख लगी, हमने सुबह से सिर्फ वही खाए थे, एग फ्राइड राइस, और तो कुछ खाया नहीं है, तो अब हम कुछ खाने के लिए जा रहे हैं। ये मेरे को अच्छा लगता है, ये ऐसे मेरे को अच्छा लगता है, ऐसे बुलेट वाला, उसमें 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 भी तो ये सब वहाँ पे मिलता है। बड़ी है बॉटल्स, इतना कुछ है, बहुत बड़ी मार्केट है नहीं। ये वाला ना, छोटा वाला क्या तुम बोल रहे हो? अच्छा, डिफरेंट है, ये है वो। अच्छा ये है। मेरी आँख इधर भी घूम रही है, उधर भी घूम रही है।
बहुत नींद आ रही है। अब हम ऐसे ही बाहर गए थे, फेस वॉश हमारा फिनिश हो गया था तो फेस वॉश लाना था, तो केमिस्ट हम ढूंढ रहे थे आसपास कोई हमें केमिस्ट अच्छा मिल जाए। तो 2-3 केमिस्ट तो बंद ही थे, एक खुला था तो वहाँ से हमने ना हमें जो फेस वॉश चाहिए था वो तो था नहीं, प्लम का अच्छा लगता है तो ये एक्ने स्टार का फेस वॉश लिया। दिस वुड बी अ फर्स्ट टाइम यूजिंग दिस फेस वॉश, देखते हैं कैसा है। हमने एक्चुअली देखा इसमें सैलिसिलिक एसिड मेंशन्ड है, तो देखते हैं कैसा है। और फिर चाट भी खाने का मन कर गया, तो एक भैया, मतलब 2-3 भैया ऐसे रेडी पे थे, तो एक के यहाँ से हमने शेव पूरी खाई। यहाँ पे शेव पूरी ना मैंने नोटिस किया कि थोड़ी डिफरेंस ही देते हैं, जैसे कि पूरी जो फुल पूरी होती है ना उसके अंदर स्टफ़ करके देता है। नॉर्मली शेव पूरी कैसी होती है, पापड़ी सी होती है और उसके ऊपर सारा कुछ डाला होता है ना, तो ये मुझे एक्चुअली ज़्यादा अच्छा लगा कि वो पूरी के अंदर सारा स्टफिंग करके देता है, क्योंकि ऐसा मुझे खाने होता है, नहीं तो मुझे ऐसा लगता है कि ये शेव पूरी बहुत बड़ी सी है। और अभी तो मतलब मुझे तो नींद आ रही है और सोने का ही मन कर रहा है, मन भी नहीं कर रहा कि ऐसे लिपस्टिक ऐसे कुछ रिमूव करूँ, क्योंकि सॉरी कल मॉर्निंग में जल्दी उठना है, क्योंकि हम सोच रहे कि आज हम बीच पे भीगे नहीं तो हम गोवा के बीच पे कल भीगे। हम कौन से बीच गए थे, बागा बीच। तो हम बागा बीच पे कल मॉर्निंग में जाने का सोच रहे हैं, पता नहीं उठेंगे नहीं उठेंगे। और ये वाले स्टे से हमारा चेकआउट भी है और दूसरे स्टे पे हम चेक इन करेंगे। फिर इवनिंग के भी कुछ प्लान्स हो गए, हम सिंपली प्लान्स रखेंगे, ऐसे कुछ एक्टिविटी ऐसा कुछ कर नहीं रहे, क्योंकि स्कूबा डाइविंग तो हमने ऑलरेडी कर लिया है। और यहाँ की वाइब्स बहुत डिफरेंट है, यहाँ पे है फॉरेनर्स वगैरह है, और यहाँ पर ना नाइट लाइफ भी है, जैसे इतना कुछ ओपन है अभी तक। अभी टाइम क्या हो रहा है, 1 बज गए, और मतलब अभी तक रेस्टोरेंट्स बहुत सारे ओपन हैं, बहुत सारे लोग हैं, मतलब रोड भी काफ़ी वर्किंग है। तो आई डोंट नो, आई थिंक 2-3 बजे तक ये ओपन रहता होगा सारा कुछ। बट मुझे तो नींद आ रही है, मैं सोने जा रही हूँ। देव को ऐसा था कि थोड़ा बीच पे जाके देखना है कि क्या चल रहा है, क्योंकि हम गए थे बीच पे और वहाँ पे भी मतलब था, क्राउड था, और मतलब क्योंकि रेस्टोरेंट्स वगैरह से लाइट्स वगैरह आ रही थी ना, तो लोग थे वहाँ पे, अच्छा लग रहा था। तो मैं बस ये व्लॉग यहीं पे एंड करती हूँ। आई होप यू आर एंजॉइंग दिस व्लॉग, जो हमारी मालवण डायरीज़ है, गोवा की भी जो डायरीज़ है। और बस मैं अभी गुड नाइट कहती हूँ आपसे, और नींद आ रही है बहुत। ओके, सी यू इन माय नेक्स्ट व्लॉग, बाय, टेक केयर, लव यू।